वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। क्या आप खांसी की प्रॉब्लम से परेशान हैं? जी हाँ, एक बहुत आसान तरीका बताता हूँ आपको खांसी से निजात पाने का। अगर आपको काफी खांसी रहती है, वैसे सर्दी के दिनों में अक्सर मैंने लोगों को देखा कि बहुत खांसी की प्रॉब्लम रहती है, बहुत आसान सा तरीका है। इतना बड़ा टुकड़ा सेंधा नमक का लें और उसको आग में तपा लें, अच्छी तरह से उसको आग में गर्म कर लें और फिर चिमटे से पकड़कर एक गिलास पानी में उसको डाल दें। बाद में वो नमक का टुकड़ा निकाल दें और जो पानी आपके पास बचा हुआ है, गरम सेंधा नमक का, जले हुए सेंधे नमक का जो पानी बचा हुआ है, वो पानी पी लें। आपको खांसी से आश्चर्यजनक रूप से लाभ होगा आपकी खांसी में। तो है ना बड़ा आसान तरीका। और बाकी हमारी तो यही कामना है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें और हम आपको ऐसे ही नुस्खे बताते रहें। जय हिंद।